देख सकते हैं हमारी बहुत ही बेहतरीन नई लोकेशन पे अभी हम आए हैं और बहुत ही लाजवाब स्पॉट हो रहा है, बहुत ही शानदार। तो अभी हम यहाँ चेक करेंगे कि हमारे स्नेक हेड कितनी बड़ी साइज़ का लगता है, क्योंकि स्नेक हेड तो होने ही चाहिए। लोकेशन बहुत अच्छी नज़र आ रही है। थोड़ा लंबा टूर है पैदल का, तो इंशाल्लाह पैदल घूमेंगे। मैं यहाँ पर अभी यूज़ करूँगा फिशोलिक की 9 फीट की रॉड, और मशीन में ओकोमा सिमर HD यूज़ करूँगा, जो आज फर्स्ट दिन है मेरा उसको यूज़ करने का। और लाइन उसके अंदर फिशोलिक की यूज़ कर रहा हूँ मैं उसके अंदर। ठीक है, तो बने रहिएगा वीडियो में। देख सकते हैं कितनी बेहतरीन लोकेशन है, क्या लगता है देखते हैं आप।